यह व्यापारी अपनी फैक्ट्री में चमड़े की बेल्ट तैयार करता है। बेल्ट को बनाने के लिए चमड़े को कटिंग मशीन की मदद से बेल्ट के आकार में कटिंग करता है। आगे की साइड से अधिक लंबाई को कटिंग कर देता है। ग्राइंडर मशीन से साइड से फिनिशिंग देता है। बेल्ट को पानी से गीला करके साइड में ब्लैक कलर लगा देता है। बेल्ट के ऊपर अपनी कंपनी की ब्रांडिंग लगाता है। बेल्ट के लिए लोहे का हुक तैयार करता है। इसको चमड़े के टुकड़े में सिलाई मशीन से सिलकर ज्वाइंट कर देता है। नट और बोल्ट की मदद से चमड़े के बेल्ट के साथ में लॉक करने वाले हुक को लगा देता है। बेल्ट काम में लेने के लिए तैयार हो जाता है। व्यापारी एक बेल्ट को मार्केट में 50 रुपए के हिसाब से बेचता है। आपके हिसाब से एक बेल्ट कितने में आता है, कमेंट में बताएं।